गाइस चलो पैक लगाते हैं पैक। हाँ। ए रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। अबे पैक नहीं है भाई, ये हंटर 350 का वाइब्रेशन आपको चेक करवाने के लिए गाइस ग्लास में पानी लिया है। क्या यार आप लोग भी यार। ये तो मैंने सीट पे रख के देख लिया, अब रखते हैं इसके टंकी पे गाइस। ये रॉयल एनफील्ड की हंटर 350 है गाइस, ऐसे नहीं गिरेगा गिलास। मजा आया आप लोग को? मजा आया तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा।